हेलो, मैं प्रीति इजी टू कुक से। आज मैं आपको बेल का शरबत बनाना बताऊंगी। यह गर्मियों में बनाया जाता है और हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यह पेट की प्रॉब्लम में भी बहुत फ़ायदा करती है बेल। ये देखिए, मैंने इसके लिए एक बेल ली है। बेल भी हमारी पकी हुई होनी चाहिए। जैसे पीले कलर की बेल है, ये पकी हुई बेल है। पहले इसको हमने इस तरीके से फोड़ लेंगे। फोड़ने के बाद इसको हम अलग हटा देंगे बेल के छिलके को। देखिए, छिलका हमारा हट गया है। अब जो इसका अंदर का गूदा है उसको हम चम्मच की सहायता से या फिर एक चाकू की सहायता से बाहर निकाल लेंगे। ये चम्मच से आसानी से निकल जाता है। बेल हमारी बहुत अच्छी निकली है, एकदम पीली पकी हुई बेल है, बहुत मीठी हो गई है। अब इसका देखिए गूदा हमने एक बड़े बाउल में निकाल लिया है कांच के। इसको हम थोड़ा सा इसके अलग अलग इस तरीके से पीसीस कर देंगे ताकि अच्छे से इसका हम जूस निकाल सकें। अब इसमें हम थोड़ी सी बूरा डालेंगे। बूरा डालने से एक तो ये आसानी से इसका हम जूस निकाल पाते हैं। इसमें पानी डाल देंगे। पानी डालकर इसको हम थोड़ी देर के लिए, करीब 20 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे ताकि इसका हम फिर अच्छे से गूदा निकाल सकें। थोड़ी गल जाएगी तो आसानी से इसका हम जूस निकाल पाएंगे। ये देखिए 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको अच्छे से हाथ से मैश करेंगे और ये आराम से मैश हो जाएगा। इसमें आप शुगर चाहें तो ना भी डालें तो काम चल जाएगा, लेकिन शुगर डालने से थोड़ा तो टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। क्योंकि इसको हम जो जूस बनता है उसको फिर थोड़ा सा पानी ऐड करके ठंडा इसको यूज़ कर सकते हैं, ये अच्छे से आइस डाल के। अब देखिए, इसको अच्छे से मैश कर रहे हैं ताकि इस बीज अलग हो जाएं। इसको हम मिक्सी में नहीं निकाल सकते हैं, जैसे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में तरबूज का जूस निकालना दिखाया था, क्योंकि उसके बीज में कड़वाहट नहीं होती और इनके बीज में कड़वाहट होती है। अब इसको हम चलनी की सहायता से छान लेंगे। शुरू में जो है इसका पल्प जो है गाढ़ा गाढ़ा निकलेगा। उस तरह के गाढ़े पल्प को ही हम बेल का शेक बनाने में यूज़ करते हैं। बेल का मुरब्बा भी बनता है। अब इसको छान कर निकाल देंगे और दोबारा ये जो गाढ़ा हमारा पल्प है इसको हम दोबारा से इसमें पानी डालेंगे और 2-3 बार इसी तरीके से मैश करके और छान लेंगे इसको। देखिए, इस तरीके से फिर दोबारा से हमने इसमें पानी डाला, इसको मैश करा और फिर चलनी में छान लेंगे। तो इस तरीके से 2-3 बार करने से हमारा जो है वो जूस निकल जाएगा और जो बीज हैं इसके और जो रेशे हैं वो बाहर निकल जाएंगे। ये कॉन्स्टिपेशन के प्रॉब्लम में भी बहुत फ़ायदा करती है। बेल ठंडक देती है, लू से बचाती है। इसको हम आराम से 1 दिन के लिए बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं और इसमें खूब गर्म आइस डालकर और थोड़ा सा काला नमक डालकर इसको सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और नई नई डिश देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।